Dear students, today we are going to learn English alphabet. आज हम English के alphabet और English के letters सीखने वाले हैं. Dear students, today we are going to learn the new letter. This is letter E. This is capital E and this is small e. तो आज हम capital E और small e ये सीखेंगे और उसे properly कैसे लिखना है ये भी देखेंगे. Letter E सीखने से पहले हम पढ़ेंगे बहुत ही अच्छा song. Shall we begin? Let's begin. A B C D E F G H I J K L M N O P L M N O P Q R S T U V W X Y Z. बहुत अच्छा सॉन्ग था ना ये. लेट्स रिपीट. ए बी सी डी ई एफ जी एच आई जे के एल एम एन ओ पी एल एम एन ओ पी क्यू आर एस टी यू वी डब्ल्यू एक्स वाई जेड. वेरी गुड. डियर स्टूडेंट्स, विच लेटर इज दिस? डू यू नो? Yes, this is letter E. E. What is the phonic sound of letter E? A. A. तो प्यारे बच्चों, letter E की phonic sound कैसी है? A. A. Let's see which words start with letter E. E is for elephant. E is for elephant. E is for eye. E is for eye. E is for ear. E is for ear. E is for elbow. E is for elbow. E is for envelope. E is for envelope. E is for X. E is for X. E is for eagle. E is for eagle. E is for engine. E is for engine. E is for earth. E is for earth. E is for eggplant. E is for eggplant. E is for eight. E is for eight. So dear students, let's see more words which start with letter E. चलिए देखते हैं और भी words जो letter E से start होते हैं. You know that this is capital E and this is small e. E is for ear. E is for egg. E is for elbow. E is for eagle. E is for eye. E is for earphones. E is for eyeglasses. E is for elephant. E is for eggplant. E is for envelope. E is for engine. E is for eraser. E is for earth. E is for ill. E is for exercise. Understood? So dear students, the phonic sound of E is A. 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 Elephant. A. I. A. Ear. A. Elbow. A. Envelope. A. X. A. Eagle. A. Engine. A. Earth. A. Eggplant.
8. Dear students, let's see how to write letter E. First, you have to make one standing line, then join one sleeping line, second sleeping line and third sleeping line. This is capital E. Capital E. How to write small E? You have to draw one sleeping line and one half curve. This is small E. Understood? तो आपको कैपिटल ई और स्मॉल ई किस तरह से ड्रॉ करना है, किस तरह से राइट करना है. फर्स्ट आप स्टैंडिंग लाइन बनाएंगे, फिर आप इस तरह से स्लीपिंग लाइंस को ज्वाइन करेंगे. फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड, थ्री स्लीपिंग लाइंस ज्वाइन करेंगे आप. उसके बाद ये हो गया कैपिटल ई. देन हाउ टू राइट स्मॉल ई? फर्स्ट मेक स्लीपिंग लाइन इस तरह से, देन ड्रॉ हाफ कर्व लाइक दिस. This is small e. Understood? So dear students, let's see how to write e properly in three lines or four line notebook. First we will trace it. This is capital E and this is small e. आपको जो थ्री लाइंस दी हुई है उसमें ही लिखना होता है कैपिटल ई, स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन एंड स्लीपिंग लाइन. दिस इज थ्री स्लीपिंग लाइंस, दिस इज कैपिटल ई. लेट्स सी हाउ टू राइट कैपिटल ई, स्टैंडिंग लाइन एंड थ्री स्लीपिंग लाइंस. You have to write between three lines. आपको ये three lines में लिखना है. First make standing line and sleeping line. Trace the dot like this. Standing line and three sleeping lines. This is capital E. Capital E. Understood? E for elephant. Now how to write small e? First make slipping line and then curve, half curve like this. देखिए small e लिखते वक्त आप ध्यान दीजिए, आपको ये जो three lines दिए हुए है उसमें आपको जो बीच के जो middle के two lines है उसमें ही बनाना है. First आपको एक middle में स्लीपिंग लाइन बनाना है और इस तरह से कर्व बनाना है. अंडरस्टूड? दिस इज स्मॉल ई, दिस इज स्मॉल ई. फर्स्ट मेक, फर्स्ट ड्रॉ स्लीपिंग लाइन एंड देन हाफ कर्व. अंडरस्टूड? स्टैंडिंग लाइन एंड स्लीपिंग लाइन, थ्री स्लीपिंग लाइन्स. दिस इज कैपिटल ई. पहले एक स्टैंडिंग लाइन बनाएंगे, फिर वन स्लीपिंग लाइन, देन सेकेंड स्लीपिंग लाइन एंड देन थर्ड स्लीपिंग लाइन. प्रॉपरली लिखना है आपको इस तरह से, स्टैंडिंग लाइन एंड स्लीपिंग लाइन्स थ्री. ये बन गया कैपिटल ई. स्मॉल ही आप कैसे बनाएंगे? मिडल की जो टू लाइन्स है उसमें आप पहले एक स्लीपिंग लाइन बना देंगे, फिर राइट साइड से आप ऐसे कर्व बनाएंगे. दिस इज स्मॉल. सो डियर स्टूडेंट्स, आई होप आपको लेटर ई अच्छे से समझ में आया होगा. तो लेटर ई सीखिए, इसकी प्रैक्टिस कीजिए. हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में. तो वीडियो अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन के ऑल बटन को दबाना मत भूलिए और सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिए. अगर आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आपको चैनल पर कुछ भी देखने नहीं मिलेगा. तो हमारा चैनल है एक्टिव लर्नर्स पॉइंट. उम्मीद है आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा. तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए. हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में. तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग.
बाय।